Namaskar and very warm welcome to all our viewers and learners and listeners in this live phone in session of CIET and CRT. I am Renu Bhatt with you all and you are watching us live on PM Evidya channel, channel number 9. And dear learner, in this special session, we are going to learn more about structure of atom part first. And this is for science student, 10th, 9th standard science students. और अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी आ रही हो या फिर कुछ आप जानना चाहते हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में तो अपनी क्वेरीज आप अपने तक ना रखें, उसे हमारे साथ जरूर शेयर करें. यू कैन कॉल अस एंड इवन यू कैन ड्रॉप अ मेल ऑल्सो. आप हमें कॉल करेंगे हमारे फोन नंबर पर जो है 8800440559. इधर यू कैन ड्रॉप अ मेल एट आर ईमेल एड्रेस दैट इज dth.class9@cit.nic.in. और इन दोनों तरीकों से आप हमसे जुड़ सकते हैं. और अब समय है कि हम अपनी मुलाकात करें अपनी विशेषज्ञ से, अपनी एक्सपर्ट से. सो लेट्स मीट हर. यू आर मिस अंकिता दुरेजा. यू आर टीजीटी केमिस्ट्री फ्रॉम डीएवी पब्लिक स्कूल सेक्टर 49 गुरुग्राम. वेरी वार्म वेलकम मैम. मैम आर वी ऑडिबल टू यू? यस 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 मैम. So, ma'am, let's begin this session with the content of the session, ma'am. So, what exactly you have for our learners, ma'am? Okay. First of all, welcome, my dear students, and welcome to Structure of Atom, which is actually a wonderful chapter which we are going to study. But before starting, ma'am, I would like to ask, aapke aas paas kya rakha hua hai filhal? मैम मेरे आसपास देखा जाए तो काफ़ी चीज़ें हैं. क्या कुछ स्पेसिफिक आप जानना चाहते हैं? जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स भी है और काफ़ी चीज़ें हैं तो मेरे पास बुक्स भी हैं, लाइट्स भी. मेरे आसपास कुछ पेन्स हैं, मेरा लैपटॉप है, मेरा फोन है. मैम वेरी सेम थिंग, द वेरी सेम थिंग्स मैम. ये सेम डिवाइसेस हमारे पास भी है, मेरे आसपास भी है मैम. वेरी गुड. तो ये सारे ऑब्जेक्ट्स कुछ ना कुछ मास है इनमें. यस मैम डेफिनेटली. और कुछ स्पेस भी ऑक्यूपाई करते हैं. एग्जैक्टली. सो देयर विल आई स्टार्ट. बेसिकली देयर आर सर्टेन ऑब्जेक्ट्स इन द यूनिवर्स व्हिच हैव मास एंड दे ऑक्यूपाई सम स्पेस. एंड माय डियर स्टूडेंट्स ऑलरेडी नो दीज आर मैटर. मैटर इज समथिंग व्हिच इज इन द यूनिवर्स एंड दीज आर दोज मटेरियल्स व्हिच ऑक्यूपाई सम स्पेस. इट हैज मास. And if I want to divide this matter, what it is made up of? Suppose मैं इस matter को divide करती जाऊं करती जाऊं, एक stage ऐसी आएगी जब मैं उसको divide नहीं कर पाऊंगी. It cannot be further subdivided. मतलब ये जो matter है इसके अंदर बहुत छोटे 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 tiny particles हैं. Right. My students must be knowing this. There was a scientist John Dalton जिन्होंने इन particles को बोला कि वो atoms हैं. Basically, matter is made up of tiny particles known as atoms. Okay, यानी एक matter काफी particles of atom मतलब atom से मिलके बना है. Is that what you want to say? Yes. And John Dalton sir ने ये भी बोला कि जो atoms हैं ये indivisible है. इसका मतलब क्या है कि हम और उसको further divide नहीं कर सकते. It's the smallest particle which is the building block of matter. But is it true? क्या ये सही बात है? क्या हम एटम को डिवाइड नहीं कर सकते? Are atoms really indivisible? क्या एटम के अंदर भी कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स और हो सकते हैं? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो साइंटिस्ट को सर्च करना था. एंड दिस क्वेश्चन आई विल ऑब्वियसली आंसर लेटर. उससे पहले हम एक मैजिक देखेंगे मैम. श्योर मैम. Now, can you see in my slide, there is one wooden scale lying stationary, rest position par hai. And agar main aapko bolun, you have to move this scale without touching. Aap touch nahi kar sakte isko. Okay. To aap move kar paayenge? Not exactly, ma'am. Okay. Ab main aapko magic dikhati hu. Scale ke saath, maine ek straw rakha hua hai, aur ek tissue paper rakha hua. I am going to rub this straw with tissue paper. Please see. Okay. And my rubbing should be vigorous. I have to move, matlab like rub it fast. And moment I rub it and I keep the straw near the scale, please see the scale is moving without touching. Right.
And if I change the direction of the straw, 360 degree my scale will rotate. Please see. So isn't this a good magic? Yes, bina touch kare kar sakte hain. तो मैम हम इस मैजिक के बारे में जरूर जानना चाहेंगे कि ये किस तरह से किया गया. डेफिनेटली. अब ये जो एक्सपेरिमेंट है, ऐसे और भी एक्सपेरिमेंट्स मेरे बच्चों ने किया होगा. जैसे बचपन में अगर आप एक कॉम को अपने हेयर पे रब करो एंड यू ट्राई टू अट्रैक्ट द बिट्स ऑफ पेपर, यू मस्ट हैव सीन इट गेट्स अट्रैक्टेड विद द कॉम. यस मैम, इवन मोस्ट ऑफ अस वी हैव डन दिस मैम. यस. एंड अगर आप एक बलून को इन्फ्लेट कर लीजिए, उसको फुला लीजिए और उस बलून को बहुत देर तक अपनी वॉल पर रब करते जाओ, यू विल सी अ स्टेज विल रीच जब ये बलून आपकी वॉल पे स्टिक हो जाएगा. अगर घर पे बर्थडे पार्टी है, टेप नहीं है, थोड़ी देर उस बलून को रब करो एंड दैट बलून विल बी स्टिक्ड. सेम वे अगर मैं कोई ग्लास की रॉड ले लूं और उसमें सिल्क क्लॉथ को जोर जोर से रब करूं और एबोनाइट रॉड उसके पास लेके आऊं, देन यू विल सी द एबोनाइट रॉड इज एक्चुअली अट्रैक्टेड विद द ग्लास रॉड. अब ये जितने भी एक्सपेरिमेंट्स हैं, ये एक्चुअल में है क्या? दीज एक्सपेरिमेंट्स और दीज एक्टिविटीज इज एक्चुअली रिलेटेड टू स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी. ये फिजिक्स का टॉपिक है वैसे, बट इस एक्टिविटी से हमें बहुत अच्छी बात समझ में आती है कि जब हम किन्हीं दो ऑब्जेक्ट्स को रब करते हैं तो जो ऑब्जेक्ट है दैट बिकम्स इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड. एंड व्हेन दैट इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड ऑब्जेक्ट इज केप्ट नियर अनदर ऑब्जेक्ट व्हिच इज न्यूट्रल, द चार्जेस आर इंड्यूस्ड. दूसरे ऑब्जेक्ट पर चार्जेस इंड्यूस हो जाते हैं एंड ड्यू टू इंडक्शन ऑफ द चार्जेस द अट्रैक्शन इज शोन, और उसी वजह से स्केल आपका मूव हुआ. अब ये जितनी भी एक्टिविटीज है, ये हाईलाइट क्या कर रही है कि ऑब्वियसली स्केल भी मैटर था, कॉर्न भी मैटर था, बलून भी मैटर था, ग्लास रॉड भी मैटर थी, और मैटर के अंदर अगर एटम है तो एटम के अंदर भी चार्जेस हैं जो कि रबिंग से क्या हो गए, एक्टिवेट हो गए. सो इनसाइड द एटम देयर इज प्रेजेंस ऑफ चार्जेस. दैट मीन्स John Dalton's theory failed. Atom can be divided. Okay. It is not indivisible. Yes, students, did you get this point? Okay. Now, our next target is, if charges are present, what kind of charges are there? This also we should know. So scientists were working on this task, that what kind of charges are present inside an atom. And for that, some more experiments were done. The details of the experiment is actually of higher level, but I'll be explaining my students in a jest. This kind of experiment was being conducted by Sir J.J. Thomson. Aap is experiment mein agar dekhenge, ek bahut long tube hai glass ki, which is 60 centimeter long. Aur dono end se it is sealed, it is closed. And there are two metal electrodes which are placed in the corners. And one electrode, I am just showing you with my cursor, one is connected with negative terminal of the battery and other is connected with positive terminal of the battery. The electrode which is connected with negative terminal is known as cathode. And the electrode which is connected with positive terminal of the battery is anode. और इस ट्यूब के अंदर हमने एक गैस को फिल किया. अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है माई डियर स्टूडेंट्स, गैसेस आर पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. तो अगर मैं यहां पर बैटरी से कुछ इलेक्ट्रिसिटी पास करूंगी तो गैसेस तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट ही नहीं करेंगे. सो आई हैव टू मेक माई गैसेस इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव. So J.J. Thomson sir ne kya kiya? He actually reduced the pressure of the gas. So in this tube, if you can see this vacuum pump, with this the pressure of the gas was reduced. And when the pressure was reduced and the electricity was passed, miraculous thing happened. Green glow light produced
इन दिस एरिया. अब ऐसा क्यों हुआ होगा? मैम आई वुड लाइक टू राइट समथिंग ऑन द पेपर सो दैट माई स्टूडेंट्स क्लियरली अंडरस्टैंड दैट. श्योर मैम, प्लीज. Let's suppose this is my glass tube. And these are those electrodes. One which is connected with negative terminal and the other which is connected with positive terminal. Now this is the gaseous atom, let's suppose. Jab electricity pass hui, so basically what happened? This gaseous atom was broken. And the stream of some charges came out. Now these were negatively charged particles. And when the charge was calculated, it was minus one. And when the mass was calculated, it was very, very small. So from there, the electron discovery took place. Now, when negative charge was formed, then there must be some positive because as a whole, atom to neutral hai. So, discovery of proton was also taken forward. Ab proton mein aisa kya ho jata hai? Same tube rehti hai. But isme thoda sa hum change karenge. Please see, I'll first explain on the paper and then we'll shift to the slides. इस तरीके की आपकी ग्लास की ट्यूब होती है विच इज सील्ड फ्रॉम बोथ द एंड्स. यहां पर आपके इलेक्ट्रॉड्स होते हैं बट इन दिस द कैथोड इज टेकन इन द सेंटर एंड विथ सम परफोरेशंस वी एक्चुअली टेक परफोरेटेड कैथोड. Perforated means what? There are certain holes. इस इलेक्ट्रोड में कुछ होल्स हैं. And this is connected with the battery. This is with the positive terminal. And the perforated is connected with the negative terminal. Now when the electricity is passed and the gaseous atom is placed here, the ionization of gaseous atom takes place. Basically क्या होता है? जब stream of rays आई, ये एटम ब्रेक हुआ, इसमें से कुछ नेगेटिव चार्ज बाहर निकला जो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन को प्रूव करता है. अब पीछे कुछ रह गया जिसको हम क्या बोलेंगे? रेजिड्यू. ये जो आपका रेजिड्यू है ये इन परफोरेशंस में से पास किया, इन होल्स में से पास किया. और जब इनको टेस्ट किया गया, ऑब्वियसली दीज टेस्ट आर इन हायर क्लासेस, जब इनको टेस्ट किया गया तो इन रेजिड्यूज की जो नेचर थी, इन स्ट्रीम ऑफ रेजिड्यूज की जो नेचर थी वो थी पॉजिटिवली चार्ज एंड दीज वर प्रोटॉन्स. जिसका जब मैग्नीट्यूड देखा गया तो वो इलेक्ट्रॉन के बराबर था बट जो चार्ज देखा गया वो इलेक्ट्रॉन के ऑपोजिट था. अगर इलेक्ट्रॉन का चार्ज आपका माइनस वन है तो प्रोटॉन का चार्ज आपका प्लस वन था. प्रोटॉन का मास कंसिडरेबल था, इलेक्ट्रॉन का मास बहुत छोटा था, निग्लेजिबल था. सो प्रोटॉन डिस्कवरी वॉज एक्चुअली टेकन फॉरवर्ड बाय ई गोल्डस्टीन. सो व्हेन आई सी माय स्लाइड्स, द सेम एक्सपेरिमेंट व्हेन आई सी देयर, आई कैन इजिली सी दैट ई गोल्डस्टीन इन 1886 डिस्कवर्ड अनदर सबएटॉमिक पार्टिकल हैविंग अ चार्ज इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट ऑपोजिट इन साइन एंड द रिप्रेजेंटेशन इज पी प्लस. नाउ इलेक्ट्रॉन भी डिस्कवर हो गए, प्रोटॉन भी डिस्कवर हो गए, काइंड ऑफ चार्जेस पता चल गए. देन देयर वाज वन बिगेस्ट चैलेंज व्हिच केम अक्रॉस द साइंटिस्ट. अब ये तो पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, एटम्स के अंदर होते हैं, बट कहां होते हैं, व्हाट इज द लोकेशन, अरेंजमेंट कैसा है इनका, ये नहीं पता. So that study was taken forward by Sir J.J. Thomson because the biggest challenge was elucidation of structure of atom. My slides are visible to the viewers? Yes, ma'am. Okay.
एंड दैट वॉज टेकन फॉरवर्ड बाय थॉमसन मॉडल. अब मेरे बच्चों ने वाटरमेलन तो खाया होगा, यस, एंड क्रिसमस पुडिंग, क्रिसमस पे आप खाते ही हैं. एक्चुअली सर जे जे थॉमसन कंपेयर्ड हिज मॉडल विद वाटरमेलन एंड क्रिसमस पुडिंग. अगर मैं क्रिसमस पुडिंग को ध्यान से देखूं, आप पिक्चर देख सकते हैं मेरी स्लाइड पे, कुछ ड्राई फ्रूट सैंडविच आर एम्बेडेड इन दिस केक लाइक स्ट्रक्चर. फिर जो स्फेरिकल केक लाइक स्ट्रक्चर है वो तो मेरे प्रोटॉन्स हैं, और जो ड्राई फ्रूट उनमें एम्बेडेड हैं वो इलेक्ट्रॉन्स हैं. ओके, सेम वे द मॉडल कैन बी कंपेयर्ड विद वाटरमेलन. वाटरमेलन में जो रेड पार्ट है दैट इज प्रोटॉन्स, एंड द सीड्स विच आर एम्बेडेड इट इज इलेक्ट्रॉन्स. So, the positive charge in this watermelon is spread all over the red edible part of watermelon. And the electrons are stuck in these positively charged square like the seeds. And mazay ki baat ye hai, ki the number, the magnitude of these electrons and protons is equal. This is what Sir Thomson said. Okay. And that's why he also said that atom as a whole is electrically neutral. जो कि बात बिल्कुल सही है. But sir, J.J. Thomson का जो model था वो fail हो गया. We could not carry forward it. ऐसा क्यों? Because ये बात तो सही है कि electrons और protons का magnitude बराबर है, but exact location of electrons, the organization of electrons was not explained. When this theory failed, one more scientist came up and he gave a model which got recognition a lot, and that was Rutherford model of an atom. Now Rutherford designed an experiment where the alpha particles were allowed to bombard the gold foil. रदरफोर्ड सर ने क्या किया, एक गोल्ड का बना हुआ फॉइल लिया. अब एक क्वेश्चन आता है माइंड में कि गोल्ड क्यों लिया, व्हाई नॉट एनी अदर मेटल. गोल्ड इज हाईली मैलिएबल, बहुत थिन शीट्स में उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं. जितना पतला थिन शीट होगा उतना अच्छा रिजल्ट आएगा. ओके, एंड व्हाट रदरफोर्ड डू, ही एक्चुअली पास दीज अल्फा रेज. अब अल्फा रेज क्या होती हैं? दे आर पॉजिटिवली चार्ज्ड रेज. अल्फा रेज एक्चुअली हीलियम न्यूक्लियस होता है. अगर मैं ड्रॉ करूं, आई वॉन्ट टू डू समथिंग ऑन द पेपर मैम. ओके, सो माय अल्फा रेज वॉज हीलियम न्यूक्लियाई, जिसपे प्लस टू तो चार्ज होता है और फोर यूनिट मास होता है. इन अल्फा रेज को गोल्ड फॉइल के एटम से पास किया गया, बम्बार्ड कराया गया, स्ट्राइक कराया गया, एंड सम ऑब्जर्वेशंस वर मेड. व्हाट वर द ऑब्जर्वेशंस, आप देखिए, सपोज ये आपका गोल्ड फॉइल के एटम्स है. अब अल्फा रेज पॉजिटिवली चार्ज रेज है, कुछ पॉजिटिवली चार्ज रेज स्ट्राइक कराएगी. देयर वर फर्स्ट काइंड ऑफ रेज जिनका नंबर बहुत ज्यादा था. वो रेज ऐसी थी, जब वो गोल्ड फॉइल से पास करी तो बिल्कुल स्ट्रेट चली गई. ओके, दे वर पासिंग स्ट्रेट, दे वर फर्स्ट काइंड ऑफ रेज. अब ये चीज क्या शो करती है, सपोज मानिए आप एक टनल में जा रहे हैं, टनल बिल्कुल खाली है, आप मूव कर रहे हैं, आपके रास्ते में कुछ नहीं आया, कोई हर्डल्स नहीं आए, आप जैसे मूव कर रहे हैं आप वैसे मूव करते जा रहे हैं, और आपकी स्पीड पे भी कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, आप कहीं इधर उधर भी नहीं होंगे, स्ट्रेट चले जाएंगे. तो दीज अल्फा रेज वो पासिंग स्ट्रेट, इसने क्या इंडिकेट किया, इसने ये इंडिकेट किया कि एटम के स्ट्रक्चर के अंदर बहुत ज्यादा एम्प्टी स्पेस है. Okay. क्योंकि उसको कुछ हुआ ही नहीं, कोई हर्डल्स आए नहीं. यस, यस मैम. कुछ रेज ऐसी थी, ध्यान से देखें, जो डिफ्लेक्ट हो गई. देयर वर सम रेज व्हिच गॉट डिफ्लेक्टेड.
कुछ रेज स्मॉल एंगल से डिफ्लेक्ट हुई, कुछ रेज लार्ज एंगल से डिफ्लेक्ट हुई, बट द रेज विच वर डिफ्लेक्टेड देयर वर सेकंड काइंड ऑफ रेज. और ये रेज डिफ्लेक्ट क्यों हुई होंगी? अब ध्यान से देखिए, अगर आपके रास्ते में कुछ आ जाए, हर्डल आ जाए, तो क्या होगा? आप टकरा जाओगे, आपकी स्पीड चेंज हो जाएगी, आपकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी. सो व्हेन पॉजिटिवली चार्ज रेज वर पासिंग और वो रेज टुवर्ड सेंटर थी जहां से वो डिफ्लेक्ट हो गई, इसका मतलब क्या है कि एटम के स्ट्रक्चर के अंदर कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव है जिसकी वजह से ये डिफ्लेक्शंस हो रही हैं. यस यस मैम, आप बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं हमारे बच्चों को. यहाँ पे मैं आपके बता दूँ कि हमारे पास तकरीबन 3 मिनट का समय और बचा हुआ है मैम सेशन के लिए. वी हैव ओनली 3 more minutes लेफ्ट मैम. We'll just have a recap. We'll continue with Rutherford in the next session, but we'll just have a quick recap. आज हमने पढ़ा कि atom is not indivisible. It is divisible. It can be further subdivided into subatomic particles, electron, proton, positive, negative charges. और हमने बहुत ब्यूटीफुल एक एक्सपेरिमेंट देखा एंड थॉमसन मॉडल के बारे में पढ़ा दैट एटम हैज अ होल इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल. एंड आई हैव माय टास्क फॉर माय वंडरफुल स्टूडेंट्स. प्लीज टू कंप्लीट टास्क माय स्टूडेंट्स. फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर कैनल रेज. कैनल रेज आर एनोड रेज बिकॉज वो टनल से पास होती है. एंड यू हैव टू कंप्लीट दीज क्वेश्चंस. वी विल डिस्कस दीज क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट सेशन एंड विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन ऑफ रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एन एटम विद थर्ड ऑब्जर्वेशन. श्योर मैम. तो बच्चों, जैसे मैम ने कहा कि ये आपका टास्क है, आप इस जब वीडियो को देखें तो उसे पॉज करके उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप उसके सारे क्वेश्चंस के जवाब हमें ईमेल कर सकते हैं. जो हमारा ईमेल एड्रेस है dth.class9@cit.nic.in. डू नॉट फॉरगेट टू ऐड द सेशंस डिटेल. मैम का नाम ज़रूर लिखेगा ताकि हमें पता चले कि आपने किस सेशन के लिए हमें ये असाइनमेंट और ये होमवर्क भेजा है. और मैम, समय हमें बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहा है हम इस सेशन को आगे बढ़ाएं, लेकिन आपने बहुत ही वंडरफुली एंड ब्यूटीफुली ये पूरा सेशन हमारे बच्चों को बताया स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स के बारे में. आपका बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू सो मच. सो डियर लर्नर, इट्स टाइम फॉर मी टू रैप अप दिस सेशन, बट आप कहीं मत जाइए, आप बने रहिए पीएम ए विद्या चैनल के साथ, क्योंकि हम एक ब्रेक पे जा रहे हैं. ब्रेक के बाद हम अपने एक और लाइव फोन इन सेशन के साथ हाजिर होंगे, जो बहुत ही स्पेशल सेशन है वेबिनार का. आप बने रहिए हमारे साथ. नमस्कार.